देखो भाई, अपने भारत की धरती पर बहुत सी कंपनियों की ट्रैक्टर दौड़ते हैं और उन्हीं में से 5 पॉपुलर कंपनी के सबसे पॉपुलर ट्रैक्टर बताता हूं जिनके बारे में आपको भी पता होना चाहिए। नंबर 5 मेस्सी, जिसका फेवरेट वेरिएंट है मेस्सी 1035 DI, तभी तो किसान इसे इतना ज्यादा मॉडिफाई करते हैं। नंबर 4 पर है यूपी की शान महिंद्रा, जिसका फेवरेट वेरिएंट है महिंद्रा 575 DI, क्योंकि ये ट्रैक्टर तेल भी तो कम खाता है। नंबर 3 स्वराज, जिसका सबसे ज्यादा किसानों में पॉपुलर वेरिएंट है 735। नंबर 2 न्यू हॉलैंड, जिसका पसंदीदा वेरिएंट है न्यू हॉलैंड 36। और नंबर 1 जानने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना ऐसी और वीडियोस के लिए। सो नंबर 1 पर आता है जॉन डियर, जिसका पसंदीदा वेरिएंट है जॉन डियर